साईं जी ने एक बार पूछा उस दीवाने ने, कहा साईं जी मिलना चंगा होगा कि विछड़ना चंगा होगा। साईं जी सोच सोच के सोच सोच के कहने लगे, कहते विछड़ना चंगा होगा। कहते साईं जी कमाल है, दुनिया से मिलन को तरस दिया, मिलना चंगा मिलन ही पता नहीं क्यों कुछ करते लोग, तो तुसी कहते विछड़ना चंगा, वो क्यों? साईं जी कहते खुसरो दरिया प्रेम का सिक्योरिटी भागे धार, खुसरो दरिया प्रेम का इसकी उल्टी भागे धार, जो उभरा वो डूब गया, जो डूबा सो पार। कहते जब तक विछोड़ा नहीं ना पैंदा, जब तक विछोड़ा नहीं पैंदा उदों तक रोना नहीं आता, जब तक रोना नहीं आता उदों तक अखां च हंझू नहीं आते, जब तक अखां च हंझू नहीं आते उदों तक अखां पाक नहीं होंदियां, जदों तक अखां पाक नहीं होंदियां उदों तक साईं दा दीदार नहीं होंदा। मैनूं संगत दा पता नहीं, संगत कित्थे आ रही है, लंगर खाण वास्ते ज्यादा ही है, इंजॉय। जिहड़ी संगत बैठी है तुसीं साईं दे कदमां च बैठे हो, कमाल करी जाने, तुसीं अपने मुर्शद दे कदमां च बैठे हो, ਤੁਹਾਡਾ ਧਿਆਨ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥੇ ਸੈਲਫੀਆਂ 'ਚ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕੁਛ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਨੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਇਸ ਪ੍ਰੇਮ ਨੇ, ਪਿਛਲੇ 4 ਮਿੰਟ 5 ਮਿੰਟ ਮਿਹਨਤ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਸਾਈਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ, ਸਾਈਂ ਦੀ ਜੋਤ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ। ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਿਹਾ। ਇੱਕੋ ਗੱਲ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਬੁਰਾ ਵੀ ਚੰਗਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਂ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਦੋਨਾਂ 'ਚ ਗੱਲ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਬੁਰਾ ਵੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਸ਼ਾਇਦ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਲਈ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਈਂ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਹੋ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਲਾਕਾਰ ਹਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਦੇ ਮੰਨਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕਲਾਕਾਰ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪ ਇਸ ਦਰ ਦਾ ਕੁੱਤਾ, ਇਸ ਦਰ ਦਾ ਝਾੜੂ ਕਰਦਾਰ ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਰਾਂ ਦਾ। ਤੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਾਈਂ ਜੀ ਵੱਲ ਲਗਾਓ ਆਪਣੇ, ਮੈਂ ਛੱਡ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ, ਬੀਬੀਆਂ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਵੀ ਸੂਟਾਂ ਦੇ ਭਾਈ ਪੁੱਛੀ ਜਾਂਦੇ, ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਆਇਆ ਸੀ, ਇਹ ਕਿਹਦੋ ਸਿਲਾਇਆ ਸੀ, ਕਢਾਈ ਬੜੀ ਵਧੀਆ। ਜਿਸ ਦਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮੰਨਤ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕਰੋ, ਇੱਥੇ ਸੂਟਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆ, ਨਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਜਿਊਲਰੀਆਂ ਦਾ ਕੰਮ ਆ, ਅਤੇ ਨਾ ਹੀ ਇੱਥੇ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੁੱਲੀ ਵਾਲਾ ਵੀ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਵੀ ਕੁੱਲੀ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਸਮ ਰੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਉਹ ਲਿਖ ਗਿਆ, ਵਾਹਾਂ ਜੀ ਕੰਡੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਦੋਜ਼ਖ ਦੇ ਮਹਿਲ, ਦੋਜ਼ਖ ਦੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਮਹਿਲ, ਆ ਜਾਓ ਪਹਿਲਾਂ ਸਕੂਲ ਕੰਡੇ ਉੱਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਮੈਂ ਵੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਜਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਸਕਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਸਕਾਂ, ਹੱਥ ਵੱਲ ਕਲਾਮ ਕਰਾਂ, ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਲੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦਿਓ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥ ਆ ਜਾਣਾ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਨੱਚਦੇ ਮਲੰਗ ਦੇ ਕੁੱਤਾ ਦਰਦਾ ਬਣਾਉਣਾ ਸਹੀ ਉਹ ਗਾ ਕੇ ਫਿਰ ਕਸਮਾਂ ਕਰਦਾ।
মুক্তিয়া কারে জানি না মত খোফ না খাবে এ দুনিয়া মেনু তানে দেবে মেরি আর বনো রে যাবে লে খড়িয়া আজ কিসমত মেরি ভালা দেখিয়ে কি দিখলাবে ਸੋਣੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਮੌਤ ਤੋਂ ਡਰਾ ਕੇ ਮੇਰਾ ਹੌਸਲਾ
ਉਹਦੇ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੈ ਨਰਕਾਂ ਵਾਲੀ ਦੋਜ਼ਖ ਵਾਲੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਫਕੀਰ ਹੱਥ ਦੀ ਲਕੀਰ ਪੜ ਲੈਂਦੇ, ਮੱਥੇ ਦੀ ਤਕਦੀਰ ਪੜ ਲੈਂਦੇ। ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਅਫਸੋਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਅੱਗੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦਾ ਦਾ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ, ਰਾਤ ਵੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ, ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਆ ਗਿਆ, ਕੁੜੀ ਫੇਰ ਆਈ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੋਟਾ ਲੈ ਕੇ ਲਓ ਬਾਬਾ ਜੀ ਵਜ਼ੂ ਕਰ ਲਓ, ਫਿਰ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਧਿਆਨ ਗਿਆ, ਹਾਲੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਦੋਜ਼ਖ ਵਾਲੀ। ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਆ ਗਿਆ, ਹਾਲੇ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਦੋਜ਼ਖ ਵਾਲੀ। ਤਿੰਨ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਵਾਸਤਾ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਦਿਆਂ ਨੂੰ, ਮਨਜ਼ੂਰ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ। ਰੱਬ ਜੀ ਇਸ ਧੀ ਤੋਂ ਕਿਹੜਾ ਗੁਨਾਹ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਜੋ ਇਹਦੇ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਦੋਜ਼ਖ ਵਾਲੀ, ਇਹਨੂੰ ਬਖਸ਼ ਦਿਓ। ਜਦੋਂ ਹਸ਼ਰ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਹੋ ਤੇ ਤੇਰਾ ਇਹ ਖਾਲਸਾ ਨਾਜ਼ਰ, ਤੇਰਾ ਇਹ ਗੁਲਾਮ ਫਿਰ ਵਲੀਆਂ ਦੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖੜਾ ਹੋਊਗਾ, ਗਲੀਆਂ ਦੀ ਕਤਾਰ 'ਚ ਖੜਾ ਹੋਊਗਾ, ਤੇ ਮੇਰੀ ਇਸ ਮੁਰੀਦਨੀ ਨੂੰ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਫੜ ਕੇ ਦੋਜ਼ਖ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਝੱਲ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਇਹਨੂੰ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਹਲੇ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੇ ਨਾਲ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਦਿਨ ਦਾ ਪੋਤਾ ਬਾਹਰੋਂ ਭੱਜਿਆ ਭੱਜਿਆ ਆਇਆ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਥੱਲੇ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਬੈਠਾ, ਹੱਥ 'ਚ ਖੁੰਡ ਹੈ, ਸਬਜ਼ ਰੰਗ ਦਾ ਸਾਫਾ ਬੰਨਿਆ, ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਵਾ, ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਗੁਜ਼ਾਰਨੀ। ਸਰਕਾਰ ਬਹੁਤ ਦਿਨ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਜਾਂ ਪੁੱਤ ਪੁੱਛ ਗਿਆ ਬਾਬੇ ਦਾ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ। ਬੱਚਾ ਦੌੜੇ ਦੌੜੇ ਗਿਆ ਤੇ ਦੌੜੇ ਦੌੜੇ ਵਾਪਸ ਆਇਆ, ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ। ਉਹ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਪਾਕ ਪਤਨ ਤੋਂ ਆਇਆ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਫਰੀਦ। ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੇ ਮੁਸਕਰਾਹਟ ਆ ਗਈ। ਲੈ ਬਈ ਮਰੀਜ਼ ਨੂੰ ਰੈਫਰ ਕਰਨ ਦਾ ਵਕਤ ਆ ਗਿਆ, ਲੈ ਪੁੱਤ ਆਪਣ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੋਟਾ ਤੇ ਉਹ ਬਾਬਾ ਨੂੰ ਫਸਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਵਾ ਕੇ। ਅਗੋ ਕੁੜੀ ਕਹਿੰਦੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੋ ਮਾਂ ਤੇਰੀ ਮੁਰੀਦ ਤੇ ਜਾਵਾਂ ਖੈਰ ਤੇ ਦਰ ਤੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਖਬਦੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਤ ਮੇਰਾ ਹੁਕਮ ਹੈ, ਜਾਂ ਮੇਰੀ ਧੀ ਬਾਬੇ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਾ ਕੇ। ਕੁੜੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੋਟਾ ਲੈ ਕੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਗੁਆ ਫਰਮਾਇਓ, ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇੰਜ ਖੁੰਡਾ ਲੈ ਕੇ, ਨਜ਼ਰ ਨੀਵੀਂ ਹੈ। ਕੁੜੀ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਆਹਟ ਸੁਣ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਗੱਲ, ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਵਜ਼ੂ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਭੇਜਤਾ, ਬਹਾਉਦੀਨ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦਾ ਕਾਰ ਪੈ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਰਬੀ ਉਹਦਾ ਹੁਕਮ ਸੀ, ਮੈਂ ਆਈ ਸਲਾਮ ਦੁਆ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੀ, ਲੈ ਪੁੱਤ ਵਜ਼ੂ ਕਰਵਾ। ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੋਟਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਜ਼ੂ ਕਰਨ ਵੇਲੇ ਹੱਥ ਹੱਥ ਧੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਪਾਣੀ ਦਾ ਪੂਰੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਲੋਟਾ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਜ਼ਰ ਜਦੋਂ ਗਈ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਦੋਜ਼ਖ ਵਾਲੀ, ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਲੈ ਬਈ ਬਹਾਉਦੀਨ ਦਾ ਮਾਰ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਹੋਵੇ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਕੋਈ ਖਾਲੀ ਆ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਤੇ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਕਿੰਨੇ ਹੋ ਗਏ, ਇਹ ਤੇ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਲੈ ਬਈ ਨਜ਼ਰ ਮੱਥੇ 'ਤੇ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਪੂਰਾ ਲੋਟਾ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੁੜੀ ਸਮਝਦੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਗਲਤ ਨਿਗਾਹ ਨਾਲ ਦੇਖਦਾ, ਦੌੜੀ ਦੌੜੀ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪੀਰ ਜੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਸਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬਾਬਾ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦਾ। ਅੱਛਾ ਉਹ ਤੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦਾ, ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤ ਇੱਕ ਲੋਟਾ ਹੋਰ ਲੈ ਜਾ, ਦੂਜਾ ਲੋਟਾ ਚੱਲ ਪਿਆ ਤੂੰ। ਉਹ ਵੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੋਟਾ ਪੂਰੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਸਾਰਾ ਪਾਣੀ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਮੁੱਕ ਗਿਆ। ਹੱਥ ਧੋਈ ਜਾਂਦੇ, ਮੱਥੇ ਵੱਲ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦੇ, ਹੱਥ ਧੋਈ ਜਾਂਦੇ, ਚਿਹਰੇ ਵੱਲ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦੇ। ਕੁੜੀ ਕਹਿੰਦੀ ਇਹ ਬਾਬਾ ਠੀਕ ਠੀਕ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੋਟਾ ਖਤਮ ਹੋਇਆ, ਫਿਰ ਦੌੜ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਈ। ਪੀਰ ਜੀ ਹੁਣ ਨਾ ਭੇਜਿਓ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੇ, ਰੱਬ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਹੁਣ ਨਾ ਭੇਜਿਓ, ਉਹ ਬਾਬਾ ਵਜ਼ੂ ਤੇ ਕਰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਤੇ ਮੇਰੇ ਚਿਹਰੇ ਵੱਲ ਹੀ ਦੇਖੀ ਜਾਂਦੀ। ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਕਿ ਮਾਮਲਾ ਕੀ ਹੈ, ਬਸ ਪੁੱਤ ਇੱਕ ਪਾਣੀ ਦਾ ਲੋਟਾ ਹੋਰ ਲੈ ਜਾ, ਮੇਰਾ ਵਜ਼ੂ ਕਰਾ ਕੇ ਰੱਬੇ। ਤੀਸਰਾ ਲੋਟਾ ਚੱਲ ਪਿਆ, ਉਹ ਤੀਜਾ ਲੋਟਾ ਜਦੋਂ ਹੱਥਾਂ 'ਤੇ ਪੈ ਰਿਹਾ, ਅੱਧਾ ਲੋਟਾ ਖਤਮ ਹੋਇਆ, ਅੱਧਾ ਬਚ ਗਿਆ। ਸਰਕਾਰ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਉਦੀਨ ਰੰਗ ਸ਼ਕਰ ਨੇ ਪੜਿਆ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ, ਲੈ ਪੁੱਤਰ ਵਜ਼ੂ ਮੈਂ ਆਪੇ ਕਰ ਲੂੰ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਚਲੀ ਜਾ ਵਾਪਸ। ਕੁੜੀ ਵਾਪਸ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਪਹੁੰਚੀ ਬਹੁਤ ਦਿਨ ਜ਼ਕਰੀਆ ਮੁਲਤਾਨੀ ਦਾ ਧਿਆਨ ਪਿਆ ਮੱਥੇ 'ਤੇ, ਉੱਠ ਕੇ ਖੜੇ ਹੋ ਗਏ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ,
ਕੁੜੀ ਕਹਿੰਦੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਆਹ ਬਾਬੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹੀ ਇਹੀ ਪੜਿਆ ਸੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਹੀ ਪੜਿਆ ਗੱਲ ਤੇ ਦੱਸੋ ਕੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਪੁੱਤਰ ਤੈਨੂੰ ਗੱਲ ਕੀ ਦੱਸੀਏ ਨਰਕਾਂ ਵਾਲੀ ਬਣ ਕੇ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਸਵਰਗਾਂ ਵਾਲੀ ਬਣ ਕੇ ਆਈ ਦੋਜ਼ਖ ਵਾਲੀ ਬਣ ਕੇ ਗਈ ਸੀ ਜੰਨਤ ਵਾਲੀ ਬਣ ਕੇ ਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੁੜੀ ਦੀ ਬਾਹ ਫੜ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਦੇ ਕੋਲੇ ਜਾ ਕੇ ਹਾਸੀ ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਫਰੀਦ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਾਣੀ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰਨਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਤੂੰ ਵਜ਼ੂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿੰਨ ਲੋਟੇ ਲਾ ਕੇ ਪਾਣੀ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਸਾਹਿਬ ਹੱਸ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਬਹਾਉਦੀਨ ਵਜ਼ੂ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਧੇ ਲੋਟੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ ਆ ਢਾਈ ਲੋਟੇ ਤਾਂ ਤੇਰੀ ਇਸ ਮੁਰੀਦਨੀ ਨੂੰ ਦੋ ਦਿਨ ਤੋਂ ਖਿੱਚ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਲੱਗ ਕੁੜੀ ਦੇ ਮਾਮਲਾ ਸਮਝ ਆ ਗਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਰੇ ਬਾਬਾ ਫਰੀਦ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਕਿ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀ ਲਜਪਾਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲਜਪਾਲ ਮੇਰਾ ਮੁਰਸ਼ਦ ਉਹ ਲਜਪੇ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਈਂ ਜੀ ਅੱਗੇ ਦੁਆ ਕਰੋ ਬਾਬਾ ਜੀ
ਸਾਡੇ ਗਰੁੱਪ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਰੀੜ ਦੀ ਹੱਡੀ ਸਾਡਾ ਮੈਨੇਜਰ ਵੀ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਭਰਾ ਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ। ਪਰਸੋਂ ਉਹਨੂੰ ਬ੍ਰੇਨ ਸਟ੍ਰੋਕ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਫੋਟੋ ਖਿਡਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਖਿੱਚਿਆ, ਨੱਚਣ ਵਾਸਤੇ ਆ ਜਾਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਮਸਤੀ ਲਵੋ, ਮਸਤੀ ਲਵੋ ਇਸ ਮੇਰੇ ਸਾਈ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਮੰਗਣੇ ਵੇਖ ਲੈ ਆ।
ਉਹ ਆਪਣੀ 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 ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਉੱਠਦੇ ਖੜੇ ਹੋਣਗੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਆ ਮੀਰਾ ਗੌਸ ਪਾਕ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਤਨ ਪਾਕ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਆ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਯੋਗਾ ਕਰਾਂਗੇ ਯੋਗਾ ਇੱਕ ਹੱਥ ਦੂਜੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਟਕਰਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿੱਦਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਵਰਜਿਸ਼ ਵੀ ਹੋਣੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਈਂ ਨੇ ਵੀ ਮੰਨ ਜਾਣਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਮੇਰੇ ਸਾਈਂ ਤੇਰੇ ਨੱਚਦੇ ਆਹ
ਬਿਨਾ ਬਚਦਾ ਨਹੀਂ, ਦਰਦਾਰ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਬਚਦਾ ਨਹੀਂ, ਦਰਦਾਰ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਬਚਦਾ ਨਹੀਂ, ਦਰਦਾਰ ਤੇਰੇ ਬਿਨਾ ਬਚਦਾ ਨਹੀਂ। ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਹੱਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਹੱਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਹੱਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਰੋਂਦਾ ਹੈ ਜ਼ਰਾ ਵੀ ਹੱਸਦਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਰੋਂਦੇ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਰੋਂਦੇ ਨੂੰ, ਅੱਜ ਰੋਂਦੇ ਨੂੰ ਹਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅਕਲਾਂ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਆ ਘਰਾਂ ਚ ਸੁੱਤੇ ਪਏ, ਕੁਛ ਲੰਗਰ ਖਾ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ, ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਇਹ ਪਾਗਲ ਹੈ, ਸਾਈ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਚ ਪਾਗਲ ਹੈ, ਸਾਈ ਦੇ ਇਸ਼ਕ ਚ ਪਾਗਲ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਲੋਕੀ ਪਾਗਲ ਕਹਿੰਦੇ, ਮੈਨੂੰ ਲੋਕੀ ਪਾਗਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਤੇਰਾ ਇਸ਼ਕ, ਤੇਰਾ ਇਸ਼ਕ। Yeah.
लाठी सही दे जकारा मेरे साईं दा बहुत सच्चे दरबार की जाए ऐनी हाजिर मंजूर कंटिन्यू है प्लीज जेड़े भी खड़े ने साइड से वो अपनी अपनी जगह ले लो सरदार अली साहब जिन्हों असी अक्सर देखते हैं सुनते हैं यूट्यूब से मैं बहुत बारी सुने इन्हों और अज रूबरू होए आप दर्शन हुए ने कमाल गाने ने जी क्योंकि जो दरबार लगता है दरबार सजता है एक जिहड़ा गायक हुंदा है कलाकार हुंदा है ओहदे अंदर एक ऐसी ताकत हुंदी है कि तुहानू ओ तो आओ आओ हाजी एक बार फिर रमन रही जी लेकर आ रहे हैं लेना खबर हमारी आए शरण तुम्हारी लेना
खबर रखता है, सबका फिक्र रखता है, सब पे कृपा करता है, सब पे मेहर रखता है। कायनात के जर्रे जर्रे में है साईं, तुझे क्या इस बात का एहसास है? कायनात के जर्रे जर्रे में है साईं, तुझे क्या इस बात का एहसास है? अरे तू खुद के भी इतना पास नहीं जितना वो तेरे पास है। ये वही तो है जो मुझ में बोल रहा है, ये वही तो है जो तुझ में बोल रहा है, और बुराई को अच्छाई पे हावी नहीं होने देता, हर चीज को वो ऐसे तोल रहा है। अगर तू तन है बंदे तो वो तेरा लिबास है, अरे तू खुद के भी इतना पास नहीं जितना वो तेरे पास है। अमीर में भी वो, निर्धन में भी वो, सूरत में भी वो, दर्पण में भी वो, किस्सों में भी वो, कहानी में भी वो, बुढ़ापे में भी वो, जवानी में भी वो, पर हार जाते हैं जवारी ना हारी कभी ताश है, अरे तू खुद के भी इतना पास नहीं जितना वो तेरे पास है। लेना खबर हमारी, आए शरण तुम्हारी, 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 लेना खबर हमारी, अरे लेना खबर हमारी, आए शरण तुम्हारी, लेना खबर हमारी, आए शरण तुम्हारी। ओ शिरडी वाले साईं, सुनो विनती तुम हमारी, ओ शिरडी वाले साईं, सुनो विनती तुम शरण तुम्हारी, लेना खबर हमारी, आए शरण तुम्हारी, लेना खबर हमारी। ये साईरा, ओ साईरा, इस आस के सहारे कि जीवन बड़ा छोटा है और तेरा दीदार जाने कब होगा। बोले सच्चे दरबार की जय। पानी का बुलबुला है, पानी का बुलबुला है ये जिंदगी हमारी, पानी का बुलबुला ये जिंदगी हमारी, जिंदगी हमारी, पानी का बुलबुला है ये जिंदगी हमारी, पानी का बुलबुला है ये जिंदगी हमारी, पानी का बुलबुला है ये जिंदगी हमारी, लेना खबर हमारी,
चरण तुम्हारे अपनी माला साईं कर दी है तुझको अर्पण, क्योंकि मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो भी है वो सो तेरा। बोली सच्चे दरबार की, मेरा नहीं है कुछ भी, मेरा नहीं है कुछ भी, हर सांस है तुम्हारी। मेरा नहीं है कुछ लेना खबर हमारी, आए शरण तुम्हारी। आवाज आने चाहिए, जो नहीं बोलेगा उसका व्हाट्सएप डिलीट हो जाएगा। बिल्कुल बोलिए। लेना खबर हमारी, आए शरण तुम्हारी। ठंड लग रही है, फोन बाहर जाएंगे। व्हाट्सएप ना बड़ा प्यार तो डाक ऊपर की। हाँ जरा झूम के जरा। लेना खबर हमारी, आए शरण तुम्हारी। जैसा कि मैंने बताया था पहले भी, हेलो, जैसा कि मैंने पहले भी बताया था, शिरडी से हमारे माननीय श्रीनिवास जी आए हुए हैं। ये श्री साई स्थित्र, जो कि शिरडी का महाग्रंथ है, उसका प्रचार करते हैं शिरडी में, राता में, और उसके आगे जब शनि मंदिर जाते हैं, वहाँ गांव है इनका। तो आज ये कुछ शिरडी के बारे में प्रकाश डालेंगे भक्तों के सामने कि बाबा कैसे शिरडी में आए। सच्चिदानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगी राज की जय। सबसे पहले कि उसमें रंग भरने नहीं पड़ते, वो अपने आप आ जाते हैं। सरदार अली जी थोड़ी देर पहले यहाँ पर जो रंग भर कर गए हैं, वो रंग बाबा के चरणों में पूरी तरह से समर्पित हो चुका है। हम सब शिरडी बहुत बार जाते हैं, बाबा की समाधि के दर्शन करते हैं,
गुरु स्थान का दर्शन करते हैं, द्वारका माई का दर्शन करते हैं, पर वहां से अपनी यात्रा खत्म करके फिर से निकल आते हैं। लेकिन इन सभी चीजों का अपने अपनी जगह पर क्या महत्व है, यहाँ पर बाबा के हाथों से क्या क्या कार्य हुआ है, यहाँ पर जो जगह है उन जगहों में क्या क्या चमत्कार हुए हैं, जब बाबा थे तब भी जो चमत्कार हुए और आज बाबा अपना चोला छोड़कर 100 साल पूरे हो गए हैं, आज भी जो चमत्कार होते हैं, ऐसे कुछ चमत्कार मैं यहाँ पर आप सबको बताने जा रहा हूँ। बाबा के बारे में छोटे बच्चे से लेकर घर के हर बूढ़े को एक प्यार होता है। बाबा की भक्ति करने के लिए किसी से सलाह नहीं लेनी पड़ती है, हमें कोई माला जपने के ऑर्डर नहीं देता है, बाबा की मूर्ति देखते ही हमारा प्यार साईं के चरणों में अपने आप बहने लग जाता है। एक छोटा सा अनुभव कहता हूँ और साईं चरित्र की छोटी सी बात आप सबके सामने रखता हूँ। शिरडी में पीआरओ ऑफिस में काम करने वाले हमारे एक मित्र थे जिनका नाम था श्याम सुंदर जी शाहने, जो 1980 के आसपास शिरडी में बाबा के संस्थान में सेवा करते थे। उम्र हो चुकी थी, रिटायरमेंट को आ गए थे, लेकिन बाबा का मंदिर नहीं छोड़ना चाहते थे। ये बात बहुत महत्वपूर्ण है, आप सभी ध्यान लगाकर सुनिएगा, क्योंकि बाबा अपने भक्तों की रक्षा करने के लिए किस तरह आते हैं ये मैं आप सबको 1-2 मिनट में सुनाना चाहता हूँ। शिरडी संस्थान में काम करने वाले पीआरओ श्याम सुंदर शाहने जी बाबा की सेवा में दिन रात लगे रहते थे, लेकिन आर्थिक रूप से बहुत कमजोर हो गए थे। वहां पर जो उनको पेमेंट मिलती थी, पगार मिलती थी, उससे उनका घर बार नहीं चलता था, लेकिन बाबा की सेवा में कोई कसर नहीं रखते थे। उनकी पत्नी और वो दोनों भी बाबा की सेवा में मन लगाकर दिन रात उस शिरडी में रहते थे। एक बार ऐसा हुआ, उनको हार्ट की प्रॉब्लम हो गई और उस हार्ट की प्रॉब्लम इतनी बड़ी हो गई कि महाराष्ट्र में उसका ऑपरेशन करने के लिए लाखों का खर्चा आने लगा। मुंबई पुणे में पूछ लिया कि मेरे हृदय के लिए, मेरे हार्ट के लिए जो ऑपरेशन होगा उसको कितना खर्चा आ गया, तो वहां पर लाखों के आंकड़े वहां से बाहर आ गए, जो उनके हैसियत से बाहर थे। इनके पास पैसे का कोई बंदोबस्त नहीं था और उस समय शिरडी संस्थान भी बहुत बड़ा नहीं था। बात ध्यान लगाकर सुनिए, बहुत महत्वपूर्ण है कि बाबा अपने भक्तों के लिए कैसे दौड़े दौड़े आते हैं। पत्नी रोने लगी, अपने पति की हालत खराब देखकर पत्नी घर में रोने लगी, बाबा से विनती करने लगी कि मेरा पति इतने सालों से आपकी सेवा में लगा हुआ है और अगर आखिरी वक्त पर मेरे पति की ये हालत होती होगी तो अगर आपकी सेवा की है तो उस सेवा का मतलब मुझे समझ में नहीं आता है। पत्नी बाबा के साथ झगड़ा कर रही है, बाबा को भला बुरा कह रही है कि मेरे पति ने जिंदगी की आधी जिंदगी आपके चरणों में गुजारी है और आखिरी वक्त में उसके ऑपरेशन के लिए अगर पैसे नहीं होंगे तो आपकी भक्ति किस काम की होगी। ध्यान लगाकर सुनिएगा आगे आगे क्या हो रहा है। किसी ने उनसे कहा कि आप फिक्र मत कीजिए, मद्रास में एक अस्पताल है जहां पर ऐसे ऑपरेशन बहुत कम खर्चे में किए जाते हैं। ये दोनों पति पत्नी पैसों का बंदोबस्त करके मद्रास निकल जाते हैं। मद्रास जाने के बाद उस हॉस्पिटल में पहुंच जाते हैं। हॉस्पिटल में पहुंचने के बाद उस डॉक्टर से मुलाकात करते हैं, उस डॉक्टर को इसके पूरे रिपोर्ट दिखाते हैं। डॉक्टर रिपोर्ट हाथ में लेता है, रिपोर्ट हाथ में लेते ही बता देता है कि आप सबको ऑपरेशन की जरूरत है, आपका ऑपरेशन जल्द से जल्द करना पड़ेगा वरना आप पर मुसीबत आ सकती है। ऑपरेशन का खर्चा पूछा जो मुंबई पुणे और महाराष्ट्र से कुछ आधा कम हुआ था, लेकिन फिर भी इनके हैसियत से बाहर था।
इनके पास पैसे नहीं थे, ये सोच में डूब गए। पत्नी वहां पर रोने लग गई कि अभी मद्रास में आकर भी अगर ये खर्चा हम नहीं कर सकते तो हमें क्या करना चाहिए। डॉक्टर ने कहा ऑपरेशन की थी, बहुत जरूरी है, ऑपरेशन करना ही चाहिए। और वहां पर क्या बात घटी आप ध्यान से सुनिए। तो इन्होंने वापस शिरडी को आने को मन में ठान ली कि कल सुबह हम शिरडी निकल जाएंगे और रात में उसी हॉस्पिटल में रहने के लिए डॉक्टर से परमिशन ले ली। जिस हॉस्पिटल में ऑपरेशन के लिए आए थे उसी हॉस्पिटल में वो रात भर वहां पर रह गए। और सुबह जब निकलने लगे तो एक बड़ी सी गाड़ी उस हॉस्पिटल के दरवाजे के सामने आकर खड़ी हुई। ये बात सच्ची घटना है, जो शिरडी संस्थान में काम कर चुके हैं उनके जीवन में घटी हुई घटना है। ये दोनों पति पत्नी शिरडी की तरफ निकलने के लिए हॉस्पिटल से बाहर निकलते हैं। हॉस्पिटल के सामने एक बड़ी सी गाड़ी आकर खड़ी रहती है। गाड़ी से एक इंसान उतरता है, हॉस्पिटल के अंदर जाता है और इन आदमी का, इसकी पत्नी का, दोनों का नाम लेकर रिसेप्शन काउंटर पे इनके बारे में पूछताछ करता है। तो वहां पर उसको कहा जाता है कि ये दोनों अभी अभी इस हॉस्पिटल से बाहर गए हैं शिरडी जाने के लिए, अगर कुछ बाहर हो तो आप उन्हें ढूंढ लीजिएगा। ये आदमी जल्दी से हॉस्पिटल के बाहर आता है और इन दोनों को ढूंढ लेता है, नाम के साथ इनको पुकारता है, नाम के साथ पुकार कर इनके पास चला जाता है और इनको कहता है कि आप शिरडी से आए हो, आपका नाम श्याम सुंदर शाह ने है क्या? ये बोलते हाँ जी, मैं शिरडी से आया हूँ और मेरा ऐसा ऐसा नाम है, मुझे ऐसी ऐसी बीमारी है, डॉक्टर ने ऐसा ऐसा खर्चा यहाँ पर कहा है, तो हमें ऑपरेशन के लिए पैसा नहीं था तो हम यहाँ से वापस जा रहे हैं। तो वो आदमी कहता है आपको वापस जाने की कोई जरूरत नहीं है, आप मेरे साथ अंदर चलिए। डॉक्टर के पास अंदर जाते हैं, डॉक्टर से बातचीत करते हैं, बातचीत कर उस ऑपरेशन की डेट फिक्स कर लेते हैं। दो चार दिनों में वो ऑपरेशन उनका वहां पर हो जाता है और वहां पर वो 15 दिन जब रहते हैं तो जो इंसान गाड़ी से उतरा था उससे घर के सभी लोग उसकी दोनों की सेवा में जुट जाते हैं। और वो ऑपरेशन होकर जब ये शिरडी को 15 दिन से लौटने का वक्त आता है तब बाबा का चमत्कार देखिए वहां पर क्या हुआ था, किस तरह उस श्याम सुंदर का ऑपरेशन बाबा ने करवाया। तो श्याम सुंदर जब घर पर निकलते हैं तो उस इंसान को पूछते हैं कि मेरा इतना बड़ा खर्चा आपने किस तरह किया, मुझे आप पहचानते नहीं हो फिर भी मेरा नाम आपने किस तरह लिया। तो वो इंसान उनके साथ बैठता है, उनको बताता है कि यही बात मैं आपको आज बताता हूँ कि आपका नाम मुझे कैसे पता है। जिस दिन आप शिरडी में आए थे, शिरडी से मद्रास में आए थे, मद्रास में इस हॉस्पिटल में डॉक्टर से बातचीत कर रहे थे, डॉक्टर से आपकी जो रकम वहां पर बोली गई वो आप नहीं दे सकते इसलिए आप परेशान हो रहे थे, रात को उस हॉस्पिटल में सो गए थे, उसी रात को सुबह बाबा मेरे सपने में आए, बाबा ने मुझे उनके मुंह से बताया कि मेरा एक भक्त जो शिरडी से आया है जिसका नाम श्याम सुंदर है और वो इस अस्पताल में आपके मद्रास में यहाँ पर पूछने के लिए आया है ऑपरेशन का, तो आपके पास इतना पैसा है, आप मेरे इतने बड़े भक्त हो, आप वहां पर जाइए और अपने भक्त की मदद कीजिए। बाबा ने खुद आकर उस आदमी के सपने में इनके बारे में कहा जो शिरडी संस्थान में काम करते थे, सपने में आकर बाबा ने अपने भक्त की मदद की और मदद करने के बाद ये भक्त तुरंत ही उस हॉस्पिटल में जाकर उसका ऑपरेशन करवाया। ऐसे हजारों अनुभव जो शिरडी में हमारे जो साई भक्त है श्याम सुंदर जी उनके साथ बाबा के आज तक बहुत बार हो चुके हैं। बाबा जाकर 100 साल हुए हैं, जो चोला उन्होंने छोड़ा है, लेकिन आज भी 100 सालों के बाद भी बाबा के ऐसे बहुत से अनुभव भक्तों को आते रहते हैं। ऐसे ही छोटे छोटे अनुभव मैं बीच बीच में आपको बताता हूँ। अभी रमन जी के पास अगले भजन के लिए मैं देता हूँ। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजा अधिराज योगिराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद
सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। कहते हैं साई लीला अपरंपार, मुझे एक फरमाइश, इससे पहले फरमाइश आई थी कि नचाओ अब नचाएंगे, और उससे पहले एक फरमाइश, साई बाबा तेरी नौकरी सबसे बढ़िया है सबसे खरी। हेलो हेलो, बोलिए साईनाथ महाराज की जय। कहीं जाके ये दर मिला
का जब गुल खिला तब कहीं जाके ये दर मिला हो गई अब तो रहमत तेरी सबसे बढ़िया है सबसे करी मेरे बाबा तेरी नौकरी सबसे बढ़िया है सबसे करी बाबा का गुलाम हो जाता है उसका पूरे वर्ल्ड में नाम हो जाता है ये पक्की बात है। जैसे हमारे शर्मा जी साईं सेना जितने साईं भक्त हैं, इनका नाम ये खुद नहीं जानते लेकिन सभी लोग जानते हैं। जब से तेरा गुलाम हो गया तब से शर्मा जी का नाम हो से लवली जी का नाम हो गया तेरा गुलाम हो गया वो सब से साईं सेना का नाम हो गया जब से तेरा गुलाम हो गया साईं सेना का नाम हो गया जब से तेरा गुलाम हो गया तेरे दरबार की हाजिरी सबसे बढ़िया है सबसे करी मेरे बाबा तेरी नौकरी सबसे बढ़िया है सबसे करी जो जो बाबा की नौकरी करना चाहता है हाथ उठा के जल दो एक बार ताली बजा दो क्योंकि ताली बजाने से दर्द कम होता है ताली बजाने से दर्द कम होता है लेकिन ताली वही बजाता है जिसके हाथों में दम होता है हाथ ऊपर सबसे बढ़िया है सबसे करी सबसे बढ़िया है सबसे करी सबसे बढ़िया है सबसे करी सबसे बढ़िया है सबसे तेरे बिन रह नहीं सकता वो मैनू तेरी आदत पै गई वो मैं जुदाइयां सह नहीं सकता वो मैनू तेरी आदत पै गई Yeah.
बोले साईनाथ महाराज की जय। अलावलपुर चलिए जी, करिए अलावलपुर के सभी मेंबर आए हैं और सभी ये बाबा के इतने दीवाने हैं कि बाबा का मंदिर अलावलपुर में बन रहा है, बन रहा जी, और बाबा का मंदिर अलावलपुर में बनना शुरू हो गया है। कोई भक्त अगर योगदान देना भी चाहता है अलावलपुर में तो लवली जी से भी मिल सकता है, वो इन तक आपकी बात पहुंचा देंगे। बिल्कुल बहुत धूमधाम से अब मंदिर बनना शुरू हो गया। हर साल जैसे यहाँ विशाल साई संध्या होती है, अलावलपुर में भी विशाल साई संध्या होती है। एक बार जोरदार ताड़ियां अलावलपुर वालों, सभी बच्चे हैं ये छोटे छोटे पर बाबा के दीवाने हैं। साईनाथ तेरे हजारों हाथ, एक फरमाइश आई है कि नाच के हाजी लगानी है इस भजन के बाद। हाँ जी, अलावलपुर नाच के हाजी लगानी है जी। साईनाथ महाराज की जय। हरे हरे बोलिए श्री सैदानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। तू है फकीर है, तू ही है राजा, तू ही है साई, तू ही है बाबा। साईनाथ जय हो, साईनाथ जय जय, साईनाथ तेरे हजारों हाथ, साईनाथ तेरे हजारों हाथ, ओ साईनाथ तेरे हजारों हाथ, साईनाथ तेरे हजारों हाथ। जिस किसने तुझ में जाना।
औरंगाबाद जिले में धूप खेड़ा करके एक छोटा सा गांव था, वहां पर चांद पाटिल नाम का एक इंसान रहता था जो कि मुसलमान था। उस गांव का ग्राम अधिकारी था, गांव का मुखिया था। बाबा शिरडी में 15 साल पहले आए थे, कुछ दिन वहां पर रहे थे और बाद में 4 सालों के लिए बाबा शिरडी से अचानक चले गए। किसी को पता नहीं चला कि बाबा कहां पर गए हैं, बाबा का क्या हुआ है, लेकिन बाबा को शिरडी में लाने के लिए अगर कोई व्यक्ति भाग्यवान होगा तो वो धूपखेड़ा का चांद पाटिल था। चांद पाटिल के पत्नी का भांजा, उसकी शादी शिरडी में तय हुई। शिरडी में शादी तय हुई तो धूपखेड़ा से बहुत से लोग उस शादी में जाने के लिए शरीक हुए और बाबा भी उस शादी में जाने के लिए तैयार हो गए। शिरडी वालों का नसीब था कि चांद पाटिल के शादी के उस मौके के अनुसार बाबा शिरडी में वापस आ रहे थे। उससे पहले एक छोटी सी बात ऐसी हुई थी कि चांद पाटिल की एक घोड़ी थी जिसका नाम था बिजली, वो बिजली गुम हो गई थी।
दो महीनों से घोड़ी मिल नहीं रही थी। चांद पाटिल रस्तों से खेती में हर तरफ उस बिजली को ढूंढने के लिए निकले थे और निराश होकर वापस घर के लिए लौट रहे थे। एक आम के पेड़ के नीचे एक सुंदर ऐसी व्यक्ति वहां पर बैठी हुई मिली, जिसको देखते ही चांद पाटिल के मन में ख्याल आया कि इस व्यक्ति के चेहरे पर जो तेज है, इस तेज को देखते हुए वो कोई मामूली इंसान नहीं है। चांद पाटिल उस नीम के आम के पेड़ के नीचे बैठे हुए बाबा के पास आते हैं। तभी बाबा उसको खुद होकर कहते हैं, अरे चांद पाटिल, तेरी घोड़ी गुम हो गई दो महीनों से। चांद पाटिल कहता है, हाँ बाबा, मेरी घोड़ी गुम हो गई। तो बाबा उसे कहते हैं, जा बाजू में जो नाला बह रहा है उसके पास उसको ढूंढ ले। चांद पाटिल कहता है, ये कैसे हो सकता है, दो महीनों से मैंने घोड़ी को ढूंढने की कोशिश की, घोड़ी मिली नहीं, और अब ये इंसान मुझे कह रहा है कि जाओ उस नाले के पास घोड़ी को ढूंढ लो। लेकिन उसने विश्वास रखा और उस नाले के पार गया तो उसकी घोड़ी बिजली वहां पर मिल गई। आंखों में खुशी के आंसू थे। घोड़ी को लेकर बाबा के पास आता है। तभी बाबा उसको साथ में बैठने के लिए कहते हैं। बाबा ने उसको साथ में बिठाया। बाबा ने उसके साथ चिलिम पीने का मन बनाया। लेकिन वहां पर ना तो अग्नि थी ना तो पानी था। चांद पाटिल बोलता है, यहाँ पर कोई अग्नि नहीं, यहाँ पर कोई पानी नहीं, हम चिलिम कैसे पी सकते हैं। बाबा के हाथों में जो लोहे का चिमटा था, बाबा ने जोर से जमीन में मारा और वहां से अग्नि के निखारे बाहर आ गए। वो चिलिम में भर दिए। अब उस चिलिम को बाहर से लपेटने के लिए कपड़ा गीला होना चाहिए, पानी नहीं था। बाबा ने अपने हाथ से वही चिमटा दूसरी तरफ माना तो पानी की धार वहां से बहने लगी। पानी की धार बहते ही चांद पाटिल की आंखें चमक गई कि ये कोई मामूली इंसान नहीं है। चांद पाटिल ने बाबा को अपने घर पर आने के लिए कहा। बाबा उसके घर पर गए और वहां से बाबा उसके भांजे की शादी के लिए शिरडी में जाने का मन बना लिया और सभी शादी के लिए शिरडी में निकल गए। शिरडी में पहुंचते हैं तो आप जब शिरडी में जाते हो तो देखते हैं कि वहां पर एक खंडोबा का मंदिर है। खंडोबा का मंदिर जिसके मुखिया थे महिषापति नागरे, जो जाति से सोनार थे, और वहां पर बाबा का उन्होंने स्वागत किया। महिषापति एकमात्र ऐसी भाग्यवान व्यक्ति थी जो बाबा के साथ पहले दिन से बाबा के आखिरी दिन तक उनके साथ थी। और महिषापति का बहुत बहुत भाग्य था कि बाबा के साथ उनका जीवन बिताया गया। वहां पर महिषापति ने उनके रोज के अंदाज में आओ साई कहकर पुकारा, आओ साई कहकर पुकारा, और तब से बाबा का नाम शिरडी में गूंजने लगा साई के नाम से। बाबा को साई कहकर सभी पुकारने लगे, सभी भक्त बाबा को साई कहने लगे, और साई इस धरती के भगवान बन गए जो आओ साई पुकारा। बाबा को वो नाम उनका जिंदगी भर हो गया। पुकारने के लिए आसान और उसका अर्थ अगर समझ में आए तो भगवान, ऐसा नाम महिषापति ने बाबा को दिया। उसी नाम से जुड़कर एक अगला भजन है जो आप यहाँ पर गाएंगे। शिरडी नगर और गांव शहर सब बोले बाबा साई, आओ आओ बाबा साई। श्री सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। शिरडी नगर और गांव शहर, ओ शिरडी नगर और गांव शहर सब बोले बाबा साईं, आओ आओ बाबा साईं, आओ आओ बाबा साईं, आओ आओ और गांव शहर, ओ शिरडी नगर और गांव शहर सब बोले बाबा साईं, आओ आओ बाबा साईं, आओ, आओ।
तस्वुरी मंत्र साई इन दो अक्षर में शांति समाई अरे मंदिर में एक धुनि जलाकर मंदिर में एक धुनि जलाकर पाओ से गंगा बहाई आओ आओ बाबा साई आओ आओ बाबा साई आओ आओ बाबा साई आओ आओ बाबा साई ताजरी आओ आओ बाबा साई एक फरमाइश साई रहम नजर करना बच्चों का पालन करना बहुत ही खूबसूरत भजन शिरडी में जब भी सुबह की आरती होती है काकड़ आरती तो उस वक्त ये भजन रोज शिरडी में होता है साई रहम नजर करना और हमारे जो प्रधान जी हैं लवली जी उनकी माता जी का तो बहुत ही फेवरेट भजन है ये क्योंकि जब भी हम इनके घर संध्या करते हैं तो ये जरूर फरमाइश आती है साईं रहम नजर करना बच्चों का पालन करना बोलिए श्री सच्चिदानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय साईं रहम नजर करना बच्चों का पालन करना
सहे अब क्या हालो थक गई मोरी रसना दास गयू कहे अब क्या हालो थक गई मेरी रसना साईं रहम नजर करना बच्चों का पालन करना बोलिए श्री सहजानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। अच्छा ये आपने सुनाया अभी साईं रहम नजर करना, इसमें आया था एक शब्द दास गणू कहे अब क्या बोलू थक गई मेरी रसना। ये दास गणू साईं सचित्र किस किस ने पढ़ा ये बताओ, श्री साईं सचित्र पढ़ा है किसी ने? शिरडी का महाग्रंथ है, जरूर पढ़ें। अगर किसी को चाहिए तो हम प्रोवाइड भी करा सकते हैं। दास गणू जी वो थे जब साईं बाबा जी ने अवतार लिया तो दास गणू जी पुलिस में थे और नौकरी छोड़ के साईं बाबा जी के चरणों में आ गए थे और बॉम्बे के अंदर पहली साईं संध्या दास गणू जी ने करी थी। पहली साईं संध्या दास गणू जी ने बॉम्बे में करी थी, साईं बाबा जी की पहली साईं संध्या बॉम्बे में हुई थी। तलो जी फरमाइश आई है, काले कपड़े पाए हुए ने इन्हां सामने लुट लेना जेड़े अपने बनाए हुए ने। बोलिए श्री सहजानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगी राज पर ब्रह्म श्री सच्चिदानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। बोलिए श्री सच्चिदानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। मेरी मंजिल है कहाँ, मेरा ठिकाना है कहाँ, सुबह तक तुझसे बिछड़ गई मुझे जाना है कहाँ, सोचने मौका दे दे हम तेरे दर पे आए हैं मुसाफिर की तरह। काले कपड़े पाए हुए ने अपने बनाए हुए जीती हूँ तुम्हें देख के, मरती हूँ तुम्हें पे, तुम हो जहाँ साईं मेरी दुनिया है वहीं तू।
तक तेरे भरोसे सब बैठी हूँ छोड़, यूं ही उम्र गुजर जाए तेरे साथ गुजर जाए। अखियों के झरोखों से तुझे देखा जो साई, तुम दूर नजर आए, बड़े दूर नजर आए। बंद करके झरोखों को जरा बैठी जो सोचने, मन में तुम ही मुस्काए, मन में साई मुस्काए। एक नजर महर दे थक ले, सभी मिलके बोलिए, एक नजर महर दे थक ले, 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 एक नजर महर दे थक ले, नजर महर दे थक ले, ਲੈਣਾ ਹੋਰ ਕਿਸੇ
ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਤੇਰੇ ਦਰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਜੀ ਲੈਣਾ ਦਰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਜੀ ਲੈਣਾ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਕੀ ਲੈਣਾ ਤੇਰੇ ਦਰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਜੀ ਲੈਣਾ ਦਰਦਾ ਹੋ ਕੇ ਜੀ ਲੈਣਾ ਮੇਰੇ ਸਾਈਆਂ ਸਾਨੂੰ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਲੈ ਕਿੰਨੀ ਸੰਗਤ ਬੈਠਣੀ ਹੱਥ ਪਿਛੜ ਕਰਕੇ ਬੋਲੀ ਕਰੋ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਸਾਨੂੰ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਸਾਨੂੰ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਸਾਨੂੰ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਉਹ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਸਾਨੂੰ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਉਹ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਸਾਨੂੰ ਚਰਨਾਂ ਚ ਰੱਖ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਾਈਆ ਸ਼੍ਰੀ ਸਹਿਦਾਨੰਦ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਈਨਾਥ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਜੀ ਸਾਡੇ ਮਾਣਯੋਗ ਇਕਬਾਲ ਸਿੰਘ ਡਿੰਗਰਾ ਜੀ ਇਕਬਾਲ ਸਿੰਘ ਡਿੰਗਰਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲੈਣ ਆਏ ਨੇ ਅਖਿਲ ਭਾਰਤੀ ਸਾਈ ਸੈਨਾ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਡਿੰਗਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਲਓ ਜੀ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਭਜਨ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਨੇ ਲੋ ਜੀ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਗੁੜੀਆ ਕਹਿ ਕੇ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜਬ ਵੀ ਖਿੜਕੀ ਖੋਲੂੰ ਮੁਝੇ ਬਾਬਾ ਕੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏ ਤੋ ਆਓ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੇ ਆਗੇ ਸਾਈਨਾਥ ਤੇਰਾ ਮੰਦਿਰ ਬਣ ਜਾਏ ਯੇ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਇਸਕੇ ਬਾਅਦ ਸਭੀ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਹੈ ਅਖਿਲ ਭਾਰਤੀ ਸਾਈ ਸੈਨਾ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਯਹਾਂ ਆ ਕੇ ਬੈਠੇ ਆ ਦਰਬਾਰ ਮੇ ਹਾਂਜੀ ਜਬ ਖਿੜਕੀ ਖੋਲੂੰ ਤੇਰਾ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏ ਮੇਰੇ ਘਰ ਦੇ ਆਗੇ ਸਾਈਨਾ ਆਗੇ ਸਾਈਨਾ ਤੇਰਾ ਮੰਦਿਰ ਬਣ ਜਾਏ ਜਬ ਖਿੜਕੀ ਖੋਲੂੰ ਤੇਰਾ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਏ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੇ ਆ ਕੇ ਸਾਈਨਾ ਤੇਰਾ ਮੰਦਿਰ ਬਣ ਜਾਏ ਜਬ ਭਜਨ ਕਰੇ ਮਿਲਕਰ ਰਸਤਾ ਨਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਕਰਕੇ ਆਗ ਸਾਈਨਾ ਤੇਰਾ ਮੰਦਿਰ ਬਣ ਜਾਏ
जब खिड़की खोलो तो तेरा दर्शन हो जाए, तेरा मंदिर बन जाए, तेरा मंदिर बन जाए। मेरे घर के आगे साईना तेरा मंदिर बन जाए, अपना मंदिर बनाना, नहीं पत्थर नहीं रखना, उच्ची बोलना, हाथ प्रकट करके जरा सभी। ठंड लग रही है, ठंड लग रही है जी, हाई हाई मर गई, सीधे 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 हाथ जरा बाबा के दरबार से बैठे हैं, उन्होंने देखो सामने बैठे पवन से चढ़ और बाबा सब देखते हैं जी। केड़ा ताली ना बजाए, केड़ा जयकार। देखिए बड़ी एक छोटी सी बात है कि हम सब मिलके वो काम कर रहे हैं जो धरती पे करने के लिए आए हैं, यही काम करना आए हैं, प्रभु नाम की बंदगी, प्रभु नाम का स्मरण, दूसरा कोई काम नहीं करना है। और हैरानी की बात यह है कि हमने अपने सारे काम का जो शेड्यूल बना रखा है, सवेरे इन्ने बजे जाना दफ्तर, बच्चों ने स्कूल भेजना, ये करना वो करना, पर जेड़ा प्रभु नाम का सुमरण है उन्होंने शेड्यूल चो बाहर कड़ता है ना। पांच मिनट का जो अं करते हैं तो वह भी पूड़ियां पहुँचाने वास्ते जो खादियां पहले उन्होंने पहुँचाने वास्ते एक्सरसाइज कर रहे हैं, बस हाथ प्रकट करके मेरे घर के आगे साईना तेरा मंदिर बन जाए। मेरे घर के आगे साईना तेरा मंदिर बन जाए, ओ मेरे घर के आगे साईना तेरा मंदिर बन जाए, जब खिड़की खोलो तो तेरा दर्शन हो जाए, मेरे घर के
मैं 10 कदम बढ़ूंगा, ये बाबा ने कहा है और ये हकीकत है। जो भक्त बाबा की ओर चलकर 2 कदम आते हैं, बाबा उनके साथ चलकर 10 कदम उनके घर तक साथ जाते हैं, ये पक्की बात है। हाँ जी, लो जी अभी 2 मिनट के लिए हमारे माननीय श्रीनिवास जी जो कि शिरडी में गुरु स्थान है उसका महत्व बताएंगे। श्रीनिवास जी अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगिराज परब्रह्म श्री सच्चिदानंद सदगुरु साईनाथ महाराज की जय। बाबा के मंदिर के पास एक नीम का पेड़ है, नीम के पेड़ के नीचे महादेव जी के मूर्ति की स्थापना की गई है और वहीं पे स्वामी समर्थ महाराज की चरण पादुकाओं की भी स्थापना वहीं पे हुई है। वो स्थान शिरडी में समाधि मंदिर और द्वारका माई के बाद अगर कोई सबसे पवित्र स्थान होगा तो वो गुरु स्थान का स्थान है। बाबा जब शिरडी में आए थे नीम के पेड़ के नीचे अकेले बैठा करते थे, वहीं पर खाया पिया करते थे और जमीन में मिट्टी को खोदकर वहीं पे अपने पैरों को पेट में डालकर सोया करते थे। बहुत से लोगों ने उनको पूछा इस स्थान से आपको इतना प्यार क्यों है, यह स्थान आपके लिए क्या महत्व रखता है,